हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग्स। मेरा नाम है नीलम। गाइस, आज था हमारा संडे वर्किंग, तो हम लोग पहुंच गए थे ऑफिस पहुंचने के बाद में मेरा और वैष्णवी का सबसे पहला काम था जेप्टो से ऑर्डर करना। तो मैंने मंगा ली थी अपने लिए आइसक्रीम, उसके अलावा मैंने मंगाया था रागी चिप्स, क्योंकि आज मैंने अपना चीट डे मनाया है जिम से फ्री होके। उसके अलावा मैंने डेट बाइट्स भी मंगा ली थी जो कि शुगर फ्री था। ऑफिस से फ्री होने के बाद में हम लोग पहुँच गए थे 6:30 बजे के बाद में जूडियो पे। मैंने देखा यहाँ पे काफ़ी सेल लगी हुई थी और काफ़ी क्यूट सी यहाँ पे चीज़ें थी, जिसमें ये क्लचर्स भी मुझे काफ़ी पसंद आए। मैंने लिए नहीं क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी काफ़ी सारे क्लचर्स थे। उसके बाद में मैं यहाँ पे देख रही थी परफ्यूम की मुझे सब की एक जैसी स्मेल लग रही थी, तो इसलिए मैंने सिर्फ एक ही लिया उसमें से। उसके अलावा यहाँ पे काफ़ी सारे क्यूट से नेल पेंट्स थी जो कि मल्टीपल कलर्स यहाँ पे थे उसमें। उसके अलावा यहाँ पे मैंने लिया था एक आईलाइनर जो कि ब्लू कलर में था। उसके बाद में हमने वहाँ से बिलिंग कराने के बाद में हम लोग निकल गए थे घर के